जबकि जो स्मॉल बेल कहलाता है, ये स्मॉल साइड दैट इज कॉल्ड बेल, और ये होता है कॉन्केव। दिस इज यूज टू लिसन द ब्रूट मर्मर, इनको सुनने के लिए, लो पिच साउंड्स को सुनने के लिए वी यूजेस द बेल। तो स्टेथोस्कोप के अंदर दो साइड्स होती हैं। स्टेथोस्कोप में दो साइड्स होती हैं, एक लार्ज साइड और एक स्मॉल साइड। लार्ज साइड फ्लैट होती है, स्मॉल साइड कॉन्केव होती है। लार्ज साइड जो होती हैं ये फ्लैट है और ये कॉन्केव है। लार्ज साइड को हाई पिच साउंड सुनने के लिए यूज करते हैं, स्मॉल साइड को लो पिच साउंड सुनने के लिए यूज करते हैं। हाई पिच साउंड्स यानी कि बॉवेल साउंड, हार्ट साउंड या लंग साउंड्स। बेल जो होगा, बेल